इसीलिए हमें खांसी नहीं रोकनी चाहिए, क्योंकि देखो असल में खांसी कोई बीमारी नहीं बल्कि हमारे शरीर का एक क्लीनअप सिस्टम है। जब भी हमारे गले में या सांस के पाइप में धूल, कफ या वायरस चला जाता है तो हमारा दिमाग तुरंत कफ होने का सिग्नल भेजता है ताकि वो बाहर निकल सके। और अगर हम खांसी रोकते तो यह गंदगी हमारे बॉडी में ही फंसी रह जाती है, जिससे हमारे लीवर में इन्फेक्शन और हमें निमोनिया होने का खतरा कई ज्यादा गुना बढ़ जाता है। और खांसी रोकने से हवा हमारे चेस्ट और स्टोमक में बहुत ज्यादा प्रेशर बनाता है, जो हमारे लिए बहुत ज्यादा खतरनाक भी हो सकता है।